दोस्तों अगर आप लोगों को फोटो और वीडियो बेच के पैसा कमाने में इंटरेस्ट है तो टीचिंग डॉग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के हिट करके सारे नोटिफिकेशन ऑन कीजिए मेरे स्टॉक फोटोग्राफी गाइड सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरे पास बहुत सारा कमेंट आया है और ये इशू आपके साथ भी हुआ होगा कि कोई भी अगर आप स्टॉक फोटोग्राफी वेबसाइट में आप अगर फ़ोटो अपलोड किए हैं तो वो फ़ोटो रिजेक्ट हो गया है ड्यू टू नॉइज़ प्रॉब्लम। उसमें एरर दिया है नॉइज़ प्रॉब्लम, कंप्रेशन आर्टिफैक्ट, ग्रेन प्रॉब्लम। तो इस इशू को आज हम लोग सॉल्व करेंगे, स्पेशली उन सब दोस्त लोगों के लिए जिन लोगों के पास कंप्यूटर नहीं है, जो सिर्फ मोबाइल से स्टॉक फोटोग्राफी करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को एकदम एंड तक देखते हैं और हर हफ्ते की तरह आज भी कुछ नया सीख लेते हैं। वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अरिंदम। मैं मेडिकल डॉक्टर हूं, लेकिन मेरा हॉबी है फ़ोटो खींचना। इस चैनल पे मैं बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं। कैसे आप भी अगर फ़ोटो खींचना पसंद करते हो तो वो फ़ोटो को आप ऑनलाइन बेच के कुछ पैसा कमा सकते हो। तो जो लोग मुझे पहली बार देख रहे हैं, मैंने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं हर हफ्ते ऐसे वीडियो गाइड्स आपके लिए लाते रहता हूँ। वीडियो में जाने से पहले एकदम ताकत से दबा दीजिए लाइक बटन को, और मेरे वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन है वो भी चेक करना मत भूलिए। तो पहले 1 मिनट में जान लेते हैं कि ये नॉइज़ प्रॉब्लम होता क्या है। नॉइज़ एक्चुअली होता है कि अगर आप बहुत लो लाइट में फ़ोटो खींचते हैं तो कैमरा का जो सेंसर है उसका सेंसिटिविटी बढ़ जाता है, तो वो डार्क एरिया में आर्टिफिशियल लाइट फिल करने का कोशिश करता है। तो उससे कैमरा में जो एरर आता है उसको बोलता है नॉइज़। तो वो ही लाइट के बदले में एक वाइट डॉट्स डाल देता है अपना फोटो का डार्क जोन में। उसके अलावा जब लाइट कम होता है तो कैमरा का जो सेंसर है वो कलर भी ठीक तरह से रीड नहीं कर पाता है, तो कोई भी कलर का सेंसिटिविटी कम हो जाता है, तो वो कलर में भी ऐसे ग्रेन्स डाल के कलर को मेकअप करने का कोशिश करता है और उससे कलर नॉइज बन जाता है। तो ये जो दो टाइप का नॉइज है, एक को बोलते हैं लुमिनेंस नॉइज जो एक ही कलर में रहता है, और एक है कलर नॉइज जो अलग अलग रेड ग्रीन ब्लू डॉट्स रहता है। वो दोनों टाइप का नॉइज को फोटो से बिल्कुल हटा देना बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली आप अगर वो फोटो ऑनलाइन बेच के उससे कुछ पैसा कमाना चाहते हो। तो बहुत से यूट्यूब वीडियोस हैं, बहुत से यूट्यूब चैनल है जहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है कि कैसे आप नॉइज रिमूवल कर सकते हो लाइट रूम में, कैमरा रॉ में, फोटोशॉप में। लेकिन आज हम बात करेंगे कैसे आप वो कर सकते हैं एक मोबाइल फोन पे। देखिए, जो आप फोटो खींचते हैं आज के दिन में वो फोटो को एडिट करने का बहुत सारा मोबाइल का सॉफ्टवेयर है। आप सैचुरेशन बढ़ा सकते हैं, ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हैं, इवन उसको शार्प कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन कोई भी सॉफ्टवेयर आई थिंक एक छोड़ के मेरे एक्सपीरियंस में नॉइज़ रिडक्शन नहीं कर सकता है। तो जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करता हूँ मोबाइल पे नॉइज़ रिडक्शन करने के लिए वो है फोटोशॉप एक्सप्रेस। लेकिन एक बात जान ले दोस्तों, फोटोशॉप एक्सप्रेस यूज़ करने से पहले जो आपको सावधानी बरतनी चाहिए वो है कि आप ट्राई करें हमेशा डे लाइट में फ़ोटो लेने के लिए। जितना भी लाइट होगी, डे लाइट होगा या नेचुरल लाइट होगा या कोई भी लाइट सोर्स होगा, उतना अच्छा आपका फ़ोटो आएगा, उतना फ़ोटो में ग्रेन कम होगा। क्योंकि आप अगर मोबाइल से फ़ोटोग्राफी कर रहे हैं तो उसका सेंसर साइज़ बहुत छोटा होता है। जितना भी कंपनी बोले कि लो लाइट फ़ोटो इतना अच्छा था उतना अच्छा था, नहीं आता है। लो लाइट जब भी होगा तो नॉइज़ आ ही जाएगा। तो फर्स्ट जो रूल है वो ट्राई कीजिए ज़्यादा लाइट जुगाड़ करने के लिए। लेकिन आप ऐसे सिचुएशन में है कि लाइट नहीं है तो आपको मजबूरन फ़ोटो लेनी ही पड़ेगी। तो चलिए हम आपको दिखाएंगे फ़ोटोशॉप एक्सप्रेस में जाके कि कैसे फ़ोटो का नॉइज़ रिडक्शन कम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले जो आपको करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड करना है आपको फ़ोटोशॉप एक्सप्रेस। फ़ोटोशॉप एक्सप्रेस, तो ये वाला जो है सॉफ्टवेयर, ये देखिए जो आइकॉन है PS लिखा हुआ, उसको आपको डाउनलोड करना है। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है, इसीलिए मैं इसको कर दूंगा ओपन। तो जैसे ही मैं ओपन करूंगा तो देखिए इसका बहुत सारा इंटरफेस है। तो पहले आप अगर इसको ओपन करेंगे तो आप खो जा सकते हैं। तो जो भी है, मैंने इसको ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ। तो जब भी आप खोलेंगे तो पहले ही जो गैलरी में आपका जो फ़ोटोज़ है वो सारे फ़ोटोज़ आ जाएंगे। तो अभी मैं आपको एक फ़ोटो चूज़ करके बताऊंगा जो मैंने बहुत पहले लिया था, स्पेशली आप लोगों को दिखाने के लिए, जिसमें बहुत सारा ग्रेन्स था। तो देखिए ये जो फ़ोटो है ये मैं खींचा था अपने कॉलेज के बैल्कनी से। तो देखिए दोस्तों, इसको मैं ऑलरेडी एडिट किया था स्नैपसीड में। लेकिन स्नैपसीड में एडिट करने के बाद इसका
दिखने में तो बहुत अच्छा है, ठीक है, लेकिन जब भी आप 100% जूम करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें बहुत सारा ग्रेन्स है, बहुत सारा नॉइज़ है। तो इसको कैसे दूर करें? तो इसके लिए आपको जो ये डबल लाइन वाला मेनू है यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जैसे ही आप जाएंगे तो देखिए इसके ऊपर दो ऑप्शन है, एक है रिड्यूस एलयू एंड रिड्यूस कल, ठीक है। तो रिड्यूस एलयू जो है वो है रिड्यूस लुमिनेंस नॉइज़, ठीक है दोस्तों, देख रहे हैं नीला जो टेक्स्ट जा रहा है ये है रिड्यूस लुमिनेंस नॉइज़। तो इसमें क्या करना है, ये इसका इफेक्ट हो रहा है कि नहीं देखने के लिए पहले आपको 100% जूम करना है। तो ये जूम करके ये जो स्लाइडर है इसको आपको आगे ले जाना है। तो आपका कितना नॉइज़ रिडक्शन चाहिए उस पर ही डिपेंड करेगा। इसको अगर आप पूरा खींच देंगे तो फुल नॉइज़ रिडक्शन हो जाएगा, लेकिन फ़ोटो का डिटेल भी चला जाएगा जो एक्चुअली उसमें भी फ़ोटो रिजेक्ट हो जा सकता है। इसीलिए हम इसको फुल नहीं लेंगे, थोड़ा लेंगे। लेकिन एक बात है, अगर आप ये स्लाइडर चेंज करेंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा फ़ोटो को रेंडर होने में। अगर आप फ़ोटो को छू भी दिए तो भी थोड़ा टाइम लगेगा फिर से आने में, ठीक है दोस्तों। तो इस स्लाइडर को हम अगर फुल दे देंगे तो देखिए एकदम कैसे सब नॉइज़ जो है गायब हो गया, लेकिन फ़ोटो अभी भी बहुत अच्छा दिख रहा है। थोड़ा टाइम लगेगा जूम आउट जूम इन करेंगे तो, ठीक है। और उसके बाद उसका बगल का जो ऑप्शन है रिड्यूस कलर नॉइज़, इसमें भी आपको जाना है एंड ये आप एकदम बेझिझक पूरा 100% कर दे सकते हैं, क्योंकि ये ओनली कलर नॉइज़ रिड्यूस करता है। तो इस फोटो में एक्चुअली उतना कलर नॉइज़ नहीं है, कलर नॉइज़ होता तो वो पूरा चला जाता, लेकिन देखिए जो नॉर्मल ग्रेन्स है वो कितना अच्छा से चला गया है। तो अभी ये फ़ोटो एकदम रेडी है स्टॉक फोटोग्राफी वेबसाइट में अपलोड करने के लिए। तो जब भी आप रिड्यूस कलर नॉइज़ एंड रिड्यूस लुमिनेंस नॉइज़ ये दो फीचर यूज़ कर लिए हैं, तो उसके बाद आपको जो करना है वो है राइट साइड टॉप में ये जो शेयर आइकन है वहाँ पे जाके इसको मारना है सेव टू गैलरी एंड जेपीजी जो क्वालिटी है इसको ऑलवेज़ आप लोग मैक्सिमम एंड वेरी हाई इसमें ही डालिएगा। ऑलराइट, तो अभी हम लोग कर लेंगे सेव टू गैलरी। तो ये इमेज बिल्कुल सेव हो गया है। तो एक बार हम आपको दिखा देते हैं कि कितना इफ़ेक्ट होता है, एकदम ज़मीन आसमान का रात दिन का फ़र्क है। तो पहले ये ऐसे था और अब ये ऐसे चला गया, देख सकते हैं दोस्तों। आप अगर ये वीडियो लो रेजोल्यूशन में देख रहे हैं तो आई डोंट नो आपको पता चल रहा है कि नहीं, लेकिन अगर हाई डेफिनेशन में देखेंगे तो आपको साफ पता चलेगा कि पहले बहुत सारा डॉट्स था, ग्रेन था, नॉइस था एंड अब ये पूरा गायब हो गया है। लेकिन दोस्तों याद रखिए ये स्लाइडर आप अपना जो फ़ोटो है, हर फ़ोटो अलग अलग होता है, तो उस फ़ोटो के बेसिस पे आपको ये स्लाइडर कितना चाहिए इससे आप खेल के अपना ट्रायल एंड एरर एक्सपेरिमेंट करके आप सेटिंग चूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये फोटोशॉप एक्सप्रेस एक फ्री सॉफ्टवेयर है, वो आप आईफोन हो या एंड्रॉयड फ़ोन हो किसी में भी फ्री में डाउनलोड करके ऐसे ही यूज़ कर पाएंगे। अगर इस वीडियो को आप अब तक देख रहे हैं तो टाइप कीजिए कमेंट में कोड ऑफ द डे लूमा। लूमा वर्ड अगर आप लिखेंगे तो मुझको पता चल जाएगा कि आप ये वीडियो स्किप नहीं किए हैं और अब भी मेरे साथ है। दोस्तों फोटोग्राफी या स्टॉक फोटोग्राफी रिलेटेड कोई भी सवाल हो आपका तो मेरे चैनल का प्लेलिस्ट ढूंढिए, बहुत सारा वीडियो ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ बिगिनर्स के लिए, जिसमें ऑलरेडी बहुत सारा क्वेश्चन का जवाब ऑलरेडी दिया हुआ है। फिर भी आप जब भी क्वेश्चन पूछेंगे मैं डायरेक्ट जवाब दे दूंगा, ये उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। दोस्तों जो मैं हमेशा बोलता हूँ, मोबाइल एडिटिंग तो ठीक है, लेकिन आप अगर सीरियस हो तो मोबाइल से एक स्टेप आगे जाके आपको डेफिनेटली कंप्यूटर में फोटोशॉप ट्राई करना चाहिए। उससे एडिटिंग बहुत बढ़िया होता है, वहाँ का नॉइज रिडक्शन टूल्स का पावर बहुत ज़्यादा होता है। और अगर आपको कंप्यूटर में फोटोशॉप में नॉइज रिडक्शन का ट्यूटोरियल चाहिए तो वो भी मुझको लिख के बताइए कमेंट सेक्शन पे। तो दोस्तों अब तक के लिए इतना ही, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को बहुत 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 शेयर कीजिए, स्पेशली अपने फोटोग्राफर फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि मेरा यहाँ पे मोटो है एक स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी ऑफ स्टॉक फोटोग्राफर्स बनाने की। सो बाय गाइस, दिस इज डॉक्टर अरिंदम एंड यू आर वॉचिंग द टीचिंग डॉक and I will see you in the next one. Bye.